बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, काफ़ी भाइयों ने सवाल किया है कि अगर फ़िल्टर पेपर दस्तयाब नहीं है तो ऑयल को फ़िल्टर कैसे लगाया जाए। उसमें अगर आपके पास फ़िल्टर पेपर नहीं है तो आप लेडीज़ जेपी या बुकरम वो लें। जेंट्स बिल्कुल नहीं लेनी, क्योंकि उसको कफ लगी होती है, उससे ऑयल नहीं गुजरेगा। लेडीज़ जेपी लेनी है आपने, उसको जाली के ऊपर रखें और फ़िल्टर लगाएं। और दूसरी बात है कि एक पेपर से एक ही दफ़ा फ़िल्टर लगाना है, दूसरी दफ़ा नहीं लगाना। फ़िल्टर लगाना है उसको फेंक देना है। आज के लिए इतना ही, आइंदा इंशाल्लाह ताला और गुफ्तगू करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।